ओके वंस अगेन अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग एवरीवन। होप यू पीपल्स आर डूइंग वेल। टोटल सिक्स स्टूडेंट्स आर देयर। ओके स्टिल वी आर गोइंग टू स्टार्ट द सेशन बिकॉज यस्टरडे आल्सो बिकॉज ऑफ द नेटवर्क इश्यूज द सेशन वाज नॉट कंडक्टेड। एक्चुअली द मेन लाइन वाज डाउन इन आवर कॉलेज और इंटरनेट नहीं था तो इसकी वजह से आपका लेक्चर नहीं हो पाया। ओके so not an issue, let us start with actually we have two topic of when we'll complete these two small topic so then we can go to the next section. Okay, let me show you the syllabus first because this is important. Okay, so this is the syllabus for MCC. You can see we have covered these two, 3.1 3.2. okay, and this for the completion of this 3.3, you know, we have I think done this one, that is mobile IP, how the IP packet is delivered, agent advertisement and discovery, then registration, tunneling and encapsulation, and reverse tunneling. Okay, so we have covered till here. Okay, now we have to start with the last topic of 3.3, that is TSDV and DSR. Okay, as I told you that this is the, you know, routing protocol, or we can say routing algorithm in ad hoc network. Okay, in infrastructure network. Okay, so whatever network we have gone through, so usme mainly jo hamara jo इसमें मिली हमारा जो एनवायरनमेंट है दैट इज वायरलेस एनवायरनमेंट। सो फॉर दैट वायरलेस एनवायरनमेंट दिस दीज टू प्रोटोकॉल्स हैव बीन डिवाइस्ड। ओके फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव लर्न एक्चुअली, सो यू हैव ऑलरेडी डन द टू प्रोटोकॉल व्हिच वर देयर इन कंप्यूटर नेटवर्क। ओके एज आई मेंशनड यू इन द लास्ट सेशन ओनली, I think in the last few session I was discussing about it all also that in computer network you were having in computer networks you are having you know distance vector routing, and second was link state routing. Okay, so these two algorithm, these two protocol were there in the computer network which was applicable for you know aapke jo fixed network tha, that is wide network. So wide network kind of thing is there, then those things are, you know, applicable and those things are feasible. Let me show you with the help of this डायग्राम एंड ऑल दैट। ओके बिकॉज थोड़ा सा रिकैप करना इसके लिए जरूरी है, जस्ट गिव मी अ सेकेंड। Okay everyone, I think this is working. Let me take my mouse. Actually managing all these things on a single table is very difficult. I'll keep it aside and I'll switch on my touchpad. Okay so now everything is set. Okay, so we were talking about this. Let me see how this is looking. Good. 9, 8 students are there. 8 nahi, 8 students are there. Every 10 ho gaya na. Sorry, ye meri bahut bimari hai actually. I can't do anything for that. Okay, so we were talking about these two protocol, what we have seen in the last semester. So what we have done in the SEM 5, okay, because मुझे बताना इसके लिए जरूरी है, so that you will understand the difference. Why these two protocols, why these two algorithms have been devised? When we are already having for routing, we were having, you know, distance
वेक्टर राउटिंग, आई थिंक मैंने लास्ट टाइम आपको ये चीज़ बताया भी था, लेकिन अब चूंकि ये हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं तो इसके लिए बताना और ज़रूरी है, ठीक है। सो दिस इज लिंक स्टेट राउटिंग, ओके। देखो मुझे आर के पैटर्न से याद है कि मैंने आप लोग को बताया था और इसी पैटर्न में बताया था आप लोग को, चलो कोई बात नहीं। दिस इज सैम 7, ओके, एग्जैक्ट 1 ईयर हो गया हमको। सो अगेन दिस इज राउटिंग, सो फॉर राउटिंग प्रोटोकॉल्स आर DSDV, दैट इज डेस्टिनेशन सिक्वेंस डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग, ओके। एंड द सेकेंड वन इज डायनामिक सोर्स राउटिंग, DSR, ओके। सो दीज टू प्रोटोकॉल्स, दीज टू अल्गोरिथम्स हैव बीन गिवन राइट नाउ, ओके। वाई दीज टू अल्गोरिथम, वाई दीज टू प्रोटोकॉल्स हैव बीन डिवाइज्ड नाउ? If we are already having the distance vector routing and link state routing with us, then why these two protocols? That's a question, na? That's a question which comes in our mind, that ke why these two algorithms is required. So you must remember that ke these two algorithm is applicable only for the wired network. ठीक है, ये wired network के लिए possible है, wired network के लिए applicable है, because the things are fixed like, ठीक है, हमारे wired network में हमारी सारी चीजें fix है, कोई कहीं नहीं जाने वाला है, ठीक है। ये हमारा सर्वर है और ये हमारे क्लाइंट्स है और ये हमारे सबका सब एज इट इज है, ठीक है। यहाँ पर अब हम लोग जो बात कर रहे हैं, सॉरी, नाउ द एनवायरनमेंट व्हाट वी हैव दिस टू प्रोटोकॉल, अच्छा, इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर, इस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट के अंदर ये सारे एप्लीकेबल थे। अब जो है हमारा एनवायरनमेंट कैसा है देखो, ठीक है, ये आप हो, ठीक है, ये मैं हूँ, ओके, एंड वी ऑल आर लाइक, यू नो, वी आर मूविंग इन द सिटी, सो दिस इज माय सिटी, ओके, एंड वी ऑल आर मूविंग लाइक एनीथिंग, ठीक है, वी आर मूविंग हेयर टू हेयर, सो ये यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है, ये यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है, और ये यहाँ से यहाँ मूव कर रहा है, सो एवरी वन इज मूविंग, बिकॉज राइट नाउ आई एम इन खारघर, ओके। जैसे मैं आपको हमेशा एग्जाम्पल देता हूँ, राइट नाउ आई एम इन खारघर, फॉर सम वर्क आई कैन गो टू, यू नो, पनवेल, आई कैन गो टू नेरुल, ओके। सो मेरा मूविंग चलता रहेगा, ठीक है। सो द मेन रीजन इज दैट वी आर ऑन द मूव, वी आर ऑन द मूव, और ये ऑन द मूव होने की वजह से क्या हो रहा है, आपके जो नोड्स है, जो नोड्स यहाँ पर फिक्स थे, जो नोड यहाँ पर फिक्स्ड थे, यहाँ पर ये नोड क्या है, ऑन द मूव है, और ये ऑन द मूव होने की वजह से ये वाले जो हमारे राउटिंग अल्गोरिथम्स है ये काम नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं काम कर पाते, बिकॉज दे आर एप्लीकेबल एंड दे आर फिजिबल फॉर द फिक्स नेटवर्क ओनली, दे आर नॉट एप्लीकेबल एंड दे आर नॉट फिजिबल फॉर द वायरलेस एनवायरमेंट, ओके, और द एनवायरमेंट इन विच द नोड्स आर मूविंग हेयर एंड देयर, ओके, इन द होल सिटी, मे बी द पर्सन यू और मी, ओके, सो वी मे गो आउटसाइड द रेंज ऑफ दिस पर्टिकुलर सिटी, तो हो सकता है हम लोग इस सिटी के बाहर चले जाए, तो ये चीज भी पॉसिबल है। तो इस ऑन द मूव फीचर की वजह से, ऑन द मूव कैरेक्टरिस्टिक्स की वजह से, दीज टू राउटिंग अल्गोरिथम्स आर नॉट फीजिबल, दे कैन नॉट वर्क प्रॉपरली विद द, यू नो, दिस विद दिस एनवायरनमेंट, ओके, दे कैन ओनली वर्क विद दिस एनवायरनमेंट, ओके। सो ऑन द मूव वाले एनवायरनमेंट के अंदर, यानी वायरलेस एनवायरनमेंट के अंदर, आपके पुराने राउटिंग अल्गोरिथम्स काम नहीं करेंगे, ओके। सो फिर इन लोगों ने सोचा भाई इसके लिए हम लोग को कुछ न्यू राउटिंग अल्गोरिथम्स रिक्वायर्ड, ओके, तो उसके लिए हम लोग को नए राउटिंग अल्गोरिथम लगेंगे, तो फिर ये सोच के दो नए राउटिंग अल्गोरिथम्स लाए गए, जिनका नाम है DSDV और दूसरे का नाम है DSR, ओके। इन दिस वे यू नीड टू अंडरस्टैंड द एग्जिस्टेंस ऑफ ईच एंड एवरी टॉपिक, ओके, व्हाई दिस पर्टिकुलर टॉपिक इज, यू नो, रिक्वायर्ड। जब तक आप लोग किसी टॉपिक का, मतलब उसको ना, इस अस्तित्व समझेंगे नहीं, उसका बेस समझेंगे नहीं, या उसका यानी वो क्यों है, व्हाई दैट पर्टिकुलर टॉपिक इज बीइंग, यू नो, इंक्लूडेड इन योर सिलेबस, और व्हाई दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट इज देयर, नॉट इन द सिलेबस, सिलेबस में तो कोई भी चीज़ इंक्लूड की जा सकती है, बट व्हाई दिस पर्टिकुलर टॉपिक इज, यू नो, केम इन टू एग्जिस्टेंस, ओके। So why these routing algorithm came into existence? Even though we are having those two routing algorithms, those are also the routing algorithm, and this is the routing algorithm. So now the environment has been changed. So according to the environment, we have to change. Okay, we have to change our routing algorithms too. Okay, so for that, जो आपका distance vector routing था,
आपका जो डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग था, दैट डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग के अंदर कुछ चेंजेस लाए गए, एंड आफ्टर डूइंग सम चेंजेस इट हैज बीन मेड एज अ डीएसडीवी, दैट इज डिस्टेंस सॉरी डेस्टिनेशन सीक्वेंस डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग। तो डिस्टेंस वेक्टर तो एज इट इज है, उसके पहले डेस्टिनेशन सीक्वेंस का भी नंबर लगाया गया। अच्छा, डेस्टिनेशन सीक्वेंस वगैरह क्या है, हम लोग एक काम करते हैं, देखते हैं भी डिटेल में। आज हमें फर्स्ट वाला करना है, दैट इज डीएसडीवी, डेस्टिनेशन सीक्वेंस डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग। ओके चलो स्टार्ट करते हैं। अच्छा एक और चीज़ है, इफ़ एनी वन ऑफ यू आर इंटरेस्टेड देन आई गॉट दिस पर्टिकुलर लिंक, वेबिनार ऑन मशीन लर्निंग यूजिंग आर प्रोग्रामिंग, दैट्स यू नो इट इज़ कंडक्टेड बाय एनटेक लर्निंग, सो द लिंक इज देयर ओनली, इफ़ यू वॉन्ट देन आई कैन सेंड इट टू यू। ठीक है, उसका पोस्टर के बजाय मैं आपको यही सेंड कर देता हूँ, उसके अंदर लिंक भी है। अभी 11:30 बजे से उसका सेमिनार, उसका जो वेबिनार है वो स्टार्ट होगा, तो इफ़ एनी वन ऑफ इंटरेस्टेड देन यू कैन, बिकॉज वो आर प्रोग्रामिंग के थ्रू है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप कर सकते हैं। मैं लिंक यहाँ पर डाल रहा हूँ, लिंक आई इसमें, लिंक नहीं लिंक आई, मैं लिंक अलग से कॉपी करके डाल देता हूँ। व्हाट्सएप एप्लीकेशन से कॉपी करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ये लिंक है। ठीक है, देखो आप लोग रजिस्टर कर सकते हो। बाय द वे चलो हम लोग आते हैं अपने एक्चुअल टॉपिक की तरफ। ठीक है, क्या हमारा टॉपिक ये, सो दिस इज ऑल अबाउट द राइटिंग विच आई हैव मेंशन, जो मैंने आपको अभी सारी चीज़ें बताया वही सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई है। ठीक है, देखते हैं एक दो लाइन पढ़ते हैं, अगर नहीं काम की रही तो हम लोग आगे चलते हैं। In the wireless network with infrastructure support, a base station always reaches all mobile nodes. You know, when we are having infrastructure, मतलब हमारा जब fixed network होता है, so we can reach all the mobile nodes. That is not always the case in the ad hoc network. Because ad hoc network में क्या case है? In ad hoc network, you know, in ad hoc network, जो कि temporary network होता है, the node is right now present, but after some time, the node will go at some distance also. Like जैसे मैं आपको example देके बता देता हूँ। जैसे हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क होता है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क में बेसिकली क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क में दिस नोड इज फिक्स, दिस नोड इज फिक्स, दिस इज फिक्स, दिस इज फिक्स, एंड दे ऑल आर कनेक्टेड लाइक दैट। ठीक है, तो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर नेटवर्क है। बट इन केस ऑफ एडहॉक नेटवर्क क्या होता है, द नेटवर्क इज टेम्पररी, ये यहाँ पर है आज, ये यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, दे कनेक्ट ईच अदर, ये कनेक्ट है, ये दिस इज एट टाइम T1, दिस इज एट टाइम T1, ओके, हो सकता है एट टाइम T2, टाइम इज इक्वल टू T2 क्या हो जाए, ये आपका नोड यहाँ चला जाए। ठीक है, ये नोड आपका यहाँ से निकल जाए, मतलब है ही नहीं नोड आपकी अवेलेबल, ये नोड है, ये नोड है। ठीक है, तो दे आर कनेक्टेड स्टिल, दे आर कनेक्टेड। तो ऐसे कुछ सिचुएशन हो, पहले जो ये नोड थी आपकी, ये वाली जो नोड थी, तो ये स्ट्रांग थी, इसको हम लोग देखो थोड़ा सा स्ट्रांग बना सकते हैं, अगर डार्क लाइन है तो ये स्ट्रांग लिंक है, और दूर चली गई तो ये लाइट कलर में आ गई। मैं आपको डायग्राम बताता हूँ। ठीक है, ये इसको हम लोग बोलेंगे वीक लिंक। ठीक है, वीक लिंक एग्जांपल के थ्रू समझो, सी दिस एग्जांपल ऑफ एडॉक नेटवर्क, दिस इज एट टाइम T1, यू कैन सी सम स्ट्रांग एंड वीक लिंक आर शोन इन दिस डायग्राम। सो जिसका जो थोड़ी सी मोटी लाइन है, थिकनेस ज़्यादा है, दैट इज द स्ट्रांग लिंक, एंड जो थोड़ी सी फेंट है वो आपकी वीक लिंक है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आपका जो है पूरा, इसके अंदर देखो ये टाइम T1 पे, अब टाइम T2 पे क्या चेंजेस आ रहे हैं, जरा ध्यान से देखना। टाइम T2 के ऊपर यहाँ पर आपकी जो एक स्ट्रॉन्ग लिंक थी या जो वीक लिंक थी वो तो गई, बिकॉज हो सकता है N1 आपका थोड़ा सा डिस्टेंस पे चला गया, बिकॉज जितना जितना डिस्टेंस कवर करेंगे उतना लिंक के ऊपर इम्पैक्ट आएगा। ठीक है, तो हो सकता है ये जो N1 है आपका ये दूर चला गया, तो दूर जाने की वजह से क्या हुआ कि ये जो वीक लिंक थी वो तो चली गई, जो स्ट्रांग लिंक थी वो भी वीक लिंक में कन्वर्ट हो गई। ठीक है, मतलब दूर जाने की वजह से, हम बोलते ना भाई थोड़ा थोड़ा नज़दीक आओ ताकि रेंज में रहो। ठीक है, तो वही वही हिसाब आपका यहाँ पर भी है, तो अगर आप रेंज से बाहर जाओगे तो क्या होगा, द लिंक विल बिकम वीकर। ओके, वही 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 हाल यहाँ पर भी है, N4 भी तो थोड़ा N4 भी थोड़ा बहुत यहाँ पर हुआ है चेंजेस,
you know, you will find some sort of change in the ad hoc network as of, you know, as the time increases, as the time goes on, so the network also changes. Okay, so you will find some sort of change over here. आपको देख सकते हैं यहाँ पर कुछ चेंज हुआ है, कुछ ना कुछ तो चेंज आपको मिलेगा, ठीक है. सो दैट्स यू नो प्रॉपर्टी ऑफ एडहॉक नेटवर्क. के इन एडहॉक नेटवर्क ऑल द नोड्स आर ऑन द मूव. ऑल द नोड्स विच यू कैन फाइंड N1, N2, N3, N4, N5 से ऑल द नोड्स आर ऑन द मूव, दे कैन मूव एनीवेयर. तो भाई साहब आपका जो N1 था वो यहाँ था, अब वो चलते चलते कहीं और थोड़ा सा दूर पहुंच गए, तो यहाँ पे उनकी लिंक जो हुई, मतलब वो N4 के नजदीक थे लेकिन अब N2 के नजदीक आ गए, तो यहाँ पर उनकी लिंक इस्टेब्लिश हो गई, ठीक है. पहले लिंक तो वीक लिंक थी लेकिन अब स्ट्रॉन्ग लिंक में कन्वर्ट हो गई और एक वीक लिंक भी ज्वाइंट हो गई, ठीक है. तो ऐसे ऐसे चेंजेस होते हैं आपके नोट्स अगर यहाँ वहाँ मूव होंगे तो, ठीक है. हाँ मैं सब में सबके इसमें नहीं जाऊँगा, ये जो आपको मैंने इसमें बता दिया हूँ. हम लोग डायरेक्ट आते हैं अपने DSDB पे, दैट इज डेस्टिनेशन सिक्वेंस डिस्टेंस वैक्टर राउटिंग, ठीक है. So, you know, this is the, you know, protocol which has been, you know, we can say enhanced. Your destination, क्या था वो, आपका डिस्टेंस वैक्टर राउटिंग का जो एनहांसमेंट है तो उसको हम लोग बोल सकते हैं. उसमें काफ़ी सारे एनहांसमेंट किए गए हैं बाई कीपिंग द थिंग्स इन माइंड दैट के यू आर डीलिंग विद द नोड्स विच आर ऑन द मूव. ओके, सो वी हैव टू डील विद द नोड्स विच आर ऑन द मूव एंड वी हैव टू मेंटेन देम एंड अकॉर्डिंगली हमको क्या करना है, उनको अपने चीज़ें प्रोवाइड करना है, फैसिलिटीज प्रोवाइड करना है, ठीक है. तो हमारा जो राउटिंग एल्गोरिथम्स है, राउटिंग प्रोटोकॉल है, ये आपके प्रॉपरली रूट करेगा, प्रॉपरली राउट करके देगा, प्रॉपरली आपको जगह बना के देगा. इवन दो योर मोबाइल नोड्स आर ऑन द मूव, फिर भी आपको रास्ता बता के देगा कि भाई यहाँ से वहाँ तक जाने के लिए रास्ता कैसा है, ठीक है. क्योंकि वो आपका लाइव चलता है, ठीक है. कैसे चलेगा मैं आपको बताऊँगा, बहुत सिंपल है, बार गो थ्रू करते हैं. Your DSDB routing is an enhancement to distance vector routing for ad hoc network. That's a very simple point. जो हमारा distance vector routing algorithm जो that we have seen in the computer network, तो उसका जो enhancement है, आपको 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 याद है distance vector routing में क्या होता था? हर node अपना least cost tree बनाता था. आपको अगर याद होगा तो हर node अपना least cost tree बनाता था और least cost tree बना के वो अपने neighbors के साथ में share करता था. तो शेयर करने का रिजल्ट ये होता था कि मुझे जो इन्फॉर्मेशन, फॉर एग्जांपल मेरे ये वाले बंदे को, आई थिंक यू कैन सी माय हैंड्स आल्सो, तो ये वाले बंदे को मैं, मुझे पता है और मुझे पता है कि ये मेरा नेबर है, मुझे पता है कि ये नेबर है, लेकिन इसको नहीं पता कि ये मेरा नेबर है. ये दोनों एक दूसरे को नहीं जानते, ठीक है. तो दोनों एक दूसरे को नहीं जानते तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मेरी इन्फॉर्मेशन अगर मैंने इसके साथ में शेयर कर दिया तो जो मुझे पता है वो इसको भी पता हो जाएगा, ठीक है. जैसे हम लोगों ने अपने डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग में किया था, तो ये मुझे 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 क्या पता है, मुझे पता है कि ये मेरा नेबर है, ठीक है, ये मुझे पता है लेकिन उसको नहीं पता है. तो ये मेरी इन्फॉर्मेशन में जब इधर पास करूंगा तो इसको मेरे इस वाले को पता चल जाएगा कि मेरे राइट साइड में कौन है, ठीक है. तो ये चीज़ होती है हमारे डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग में. अब उसका ये एनहांसमेंट है. नाउ गो टू सेकेंड पॉइंट. Distance vector routing is used as routing information protocol in the wide network. आपका distance vector जो हम लोग ने use किए थे वो कहाँ use किए थे, wide network में use किए थे, ठीक है. It performs extremely poor with certain network changes due to the count to infinity problem. ठीक है, आपको पता है count to infinity problem क्या है? चलो मैं बताता हूँ count to infinity problem क्या है. ये काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम इज द क्वेश्चन विच मे बी आस्क इन यूर वाइवा, ठीक है. इसके लिए इसको याद रखना, मैं बता रहा हूँ. सपोज यू आर हैविंग दिस 4 नोड, ओके. चलो इसके आगे और भी एक नोड बनाते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है. दे आर कनेक्टेड, दे आर ऑल्सो कनेक्टेड. ओके, चलो भाई इसको भी कनेक्ट कर दो, पूरा कर लो, ठीक है. अब इसका अगर मैं टेबल बनाने बैठूँ, ठीक है, आपको काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम पता होगा. आप लोगों को मैं जैसे ही बताऊंगा ना, आप लोग बोलेंगे हाँ सर याद आ गए. जो लोग वाकई में देख रहे हैं, जो लोग फोकस कर रहे हैं, जो लोग कम से कम इतना कोशिश कर रहे हैं कि एटलीस्ट थोड़ा सा बेसिक हम लोग समझ ले, या कुछ ऐसा ना हो बाद में कि सब कुछ नया नया लगे, तो एटलीस्ट कम से कम वो
सो हाँ चलो चलो सॉरी। तो मुझे क्या बनाना पड़ेगा, इसका लीस्ट कॉस्ट ट्री बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, इसको बोलते हैं लीस्ट कॉस्ट ट्री, ठीक है। तो लीस्ट कॉस्ट ट्री ऑफ ए, मतलब ऑफ नोड वन, ठीक है। अच्छा, इसके सबके यहाँ पर आपको डिस्टेंस भी दिया रहेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल 2 2 1 2 3 2 2 4, समथिंग लाइक दैट, ठीक है। ऐसा कुछ दिया रहेगा आपको। तो हर एक जो लिंक है उसका एक वेट है, ठीक है। तो 1 to 1 जाने के लिए आपको 0 cost लगेगा, ठीक है। 1 to 1 जाने के लिए आपको क्या लगेगा, 0 cost लगेगा, ठीक है। आपने 0, तो ऐसे हमको लीस्ट कॉस्ट ट्री बनाना पड़ता है, ठीक है। 1 to 2 जाने के लिए आपको पता है, इसलिए इसलिए हमने लिख दिया 2 लगेगा। 1 to 3 जाने के लिए आपको 2 costing लगेगी, ठीक है। इसको इसको 3 कर देते हैं, चले थोड़ा सा चेंज रहेगा, ठीक है। 1 to 4 जाना है तो उसके लिए भी हमारे पास में लिंक है। 1 to 4 के लिए भी हमारे पास, देखो ये अगर मैं लिंक नहीं बनाता तो अच्छा रहता, थोड़ा सा माहौल में ट्विस्ट आना चाहिए। सभी को अगर हम लिंक कर देंगे तो फिर क्या फायदा होता है। ओके, 1 to 4 जाना है तो 1 to 4 अगर जाना है तो मुझे पता नहीं, ठीक है। तो 1 to 4 जाने के लिए मुझे कैसे जाना पड़ेगा, या तो ऐसे जाना पड़ेगा, या तो ऐसे जाना पड़ेगा, या तो फिर ऐसे जाना पड़ेगा, ठीक है, या फिर ऐसे जाना पड़ेगा। तो बहुत सारे रास्ते मेरे पास में जाने के लिए 1 to 4, लेकिन अभी फिलहाल मुझे वो रास्ता पता है क्या, नहीं पता है, बिकॉज आई नो ओनली द नेबर्स, ठीक है। मैं अभी सिर्फ अपने नेबर्स को जानता हूँ, मेरे नेबर्स कौन है, 2 and 3 है, ठीक है। तो मैं 1 to 4 मुझे नहीं मालूम, इसके लिए मैं क्या लिखूँ यहाँ पर, इनफाइनाइट। तो दिस इज नोन एज काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम, ठीक है। काउंट टू इन्फिनिटी बिकॉज वी डोंट नो, वी ओनली नो द एग्जैक्ट नेबर, और वी कैन से इमीडिएट नेबर, दीज आर कॉल्ड एज इमीडिएट नेबर, ठीक है, दीज आर कॉल्ड एज इमीडिएट नेबर्स, ओके। 2 and 3 आर द इमीडिएट नेबर्स फॉर नोड 1, ओके। एंड इन द सेम वे आपका 1 3 4 5 आर द इमीडिएट नेबर फॉर नोड नंबर 2 एंड सो ऑन। अच्छा, 5 तक रीच कर सकता है 1, नहीं रीच कर सकता है तो इनफाइनाइट। 6 तक रीच कर सकता है 1, 6 तो है नहीं, इसके लिए इसको हटा दो, हम लोग ने जबरदस्ती का इसको लेकर आए, ठीक है। तो ये है आपका काउंट टू इन्फिनिटी प्रॉब्लम, ये आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। तो ये आप लोग को मैं इसके लिए भी रिवाइज करवाया हूँ ताकि आपको पता रहे कि हम लोगों ने लास्ट टाइम क्या किया था, ठीक है। अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं डेस्टिनेशन सीक्वेंस डिस्टेंस वेक्टर राउटिंग। मैं आपको यहाँ से बताने के बजाय मैं आपको डायरेक्टली लेकर जाता हूँ हमारी दूसरी एक PDF फाइल में, जो कि मैंने लास्ट ईयर मतलब बनाया था, एंड दैट इज रिक्वायर्ड एक्चुअली। ओके, ये मैंने नोट्स बनाया था लास्ट ईयर ही, बिकॉज अब अपने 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 पास में जो मटेरियल है उसके अंदर इनफ इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो इसके लिए मुझे फिर दूसरी जगह से नोट्स निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो ठीक है, देखते हैं। तो बेसिकली यू आर फर्स्ट वन, दैट इज DSDV इज द प्रो एक्टिव राउटिंग प्रोटोकॉल, ठीक है। इट्स अ प्रो एक्टिव राउटिंग प्रोटोकॉल। और जो आपका सेकेंड वाला अल्गोरिथम है, सेकेंड वाला प्रोटोकॉल है, जो कि है डायनामिक सोर्स राउटिंग वाला प्रोटोकॉल, दैट इज जो आपका डायनामिक सोर्स राउटिंग प्रोटोकॉल है, दैट इज रिएक्टिव राउटिंग प्रोटोकॉल। समटाइम दिस क्वेश्चन इज आस्क्ड इन यूर वाइवा एग्जामिनेशन ऑल्सो, ठीक है। तो याद रहे, यूर DSDV इज अ प्रो एक्टिव राउटिंग प्रोटोकॉल, एंड DSR इज द रिएक्टिव राउटिंग प्रोटोकॉल, दोनों चीज याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, एक एक चीज हम लोग आहिस्ता आहिस्ता करके बढ़ते हैं, और जहां जहां रिक्वायर्ड है तो मैं आप लोग को अलग से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। तो यूर डेस्टिनेशन सिक्वेंस डिस्टेंस वैक्टर राउटिंग, here each node keeps record of routing information in the form of routing table, ठीक है। Whatever जो भी हमारे पास में एक जिसको हम लोग बोलेंगे network है, तो हर node क्या करती है, अपने अपने node की routing information maintain करती है। कैसे maintain करती है मैं बताता हूँ आप लोग को, इसको हम लोग use कर सकते हैं, use कर सकते कि नहीं, इसको use हम लोग इसको कर सकते हैं, let me see. दो मिनट,
एआई वाला इरेजर है आपका, जहां जहां जा रहा है उसके हिसाब से। चलो ठीक है, इसमें हमारा काम हो जाएगा। ठीक, वापस से पेन ले लेता हूँ। ओके, अब आते हैं। तो भाई साहब ये हमारा नेटवर्क है, ध्यान रहे ये हमारा नेटवर्क है, ठीक है। और इस नेटवर्क के अंदर क्या बोल रहा है ये, ईच नोड कीप्स रिकॉर्ड ऑफ राउटिंग इंफॉर्मेशन इन द फॉर्म ऑफ राउटिंग टेबल, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है, हर नोड अपना अपना राउटिंग टेबल मेंटेन करते हैं, ठीक है। राउटिंग टेबल मेंटेन करते हैं इन द फॉर्म ऑफ राउटिंग टेबल, लाइक ये जो है टेबल, इस फॉर्म में मेंटेन करते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर क्या क्या सिक्वेंसेस और इसके अंदर क्या क्या फील्ड है, देखो। सबसे पहले तो डेस्टिनेशन आईडी, ओके। फॉर एग्जाम्पल आप जो भी डेस्टिनेशन को जा रहे हो, तो ऑब्वियसली आपका आपके आप, आप, आपके पास में कोई पैकेट आया, तो पैकेट आपका ऐसे थोड़ी वहाँ रुकने के लिए, आराम करने के लिए थोड़ी आया है, वो पैकेट तो कहीं ना कहीं जाना चाहता है, ओके। तो उस पैकेट को आप लोग लेंगे और लेके क्या करेंगे, उसका एक राउटिंग टेबल मेंटेन करेंगे, ठीक है। वो आपके हर नोड पे होता है, ऑन द इनकमिंग ऑफ ईच एंड एवरी नोड आर राउटिंग टेबल यू नो अपडेट द इंफॉर्मेशन वॉट एवर इट हैज, ओके। उसमें जो फील्ड होती है, वो फील्ड मैं बताता हूँ आप लोग को। देखो ऐसे इसके अंदर फील्ड होती है, सबसे पहला होता है डेस्टिनेशन आईडी, सबसे पहला होता है डेस्टिनेशन आईडी, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ पर डेस्टिनेशन आईडी। उसके बाद में होता है नेक्स्ट नोड, ठीक है। तो ये होता है नेक्स्ट नोड, उसके बाद में होता है डिस्टेंस, और डिस्टेंस इज ऑलवेज कैलकुलेटेड एज अ होप्स, ठीक है। तो होप्स में कैलकुलेट होता है, और लास्ट में होता है सिक्वेंस नंबर, ठीक है। तो इस टेबल के फॉर्म में हर एक इसकी इंफॉर्मेशन मेंटेन होती है, ठीक है। याद रहे, मैं हर जगह जो इंफॉर्मेशन अपडेट करूंगा वो इसी फॉर्मेट में करूंगा, ठीक है। तो लेट अस कंसिडर कि हमारे पास में इन्होंने यहाँ पर एक कंसिडर करवाया, हमारे पास में अपना खुद का है, तो हम अपना खुद का करेंगे, ठीक है। पहले यहाँ समझ लेते हैं क्या करना है, ठीक है। तो कंसिडर करो ये हमारे पास में एक छोटा सा नेटवर्क है, ठीक है। और इस नेटवर्क में इनिशियली हमारे पास में दो ही नोड है, ठीक है, N1 और N2, ठीक है। और बाद में मैंने N3 को तो मैंने बाद में ऐड किया हूँ, तो पहले आपको बताने के लिए मैं ये डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। ये रहा N1 और ये रहा N2, ठीक है। तो कंसिडर दिस डायग्राम, ये वाला डायग्राम आपको ये वाला कंसिडर करना है, और यहाँ का टेबल कंसिडर करना है, ठीक है। बहुत चीज़ें एकदम कॉम्प्लिकेट होती है। एक काम करता हूँ, आपको कोई कन्फ्यूजन ना हो, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, मोटी मोटी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा इसके अंदर टाइम नहीं लगेगा, थोड़ा ध्यान से देखते जाओ, ठीक है। ये रहा आपका N1 कनेक्टेड टू N2, ठीक है, ये आपको समझ में आया। और हमारा जो टेबल है वो है डेस्टिनेशन, दूसरा है हमारा नेक्स्ट नोड, और तीसरा है उसका डिस्टेंस इन टर्म्स ऑफ होप, डिस्टेंस, ठीक है, मैं होप लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ होप, और लास्ट है सिक्वेंस नंबर, ठीक है। ये रहेगा आपका रेडी। अच्छा, एंड दिस पर्टिकुलर टेबल वी आर मेकिंग विद रिस्पेक्ट टू द N1, ठीक है। तो N1 के रिस्पेक्ट से हम लोग बना रहे हैं, ठीक है। सो वी आर कंस्ट्रक्टिंग द राउटिंग टेबल ऑफ N1, वी आर कंस्ट्रक्टिंग द राउटिंग टेबल ऑफ N1, ठीक है। चलो मुझे बताओ अभी N1, अभी आप N1 पे हो, ठीक है, यू आर एट N1, आप जो हो वो N1 पे, यू आर एट दिस प्लेस, ठीक है। आपका जो डेस्टिनेशन है वो क्या है, N2 है। आपको यहाँ पर अभी कौन सी नोड है, अभी फिलहाल N2 ही है खाली, तो आपको N2 पे जा रहा है फॉर एग्जाम्पल। तो डेस्टिनेशन कौन है, N2। और इस डेस्टिनेशन पे जाने के लिए आपका नेक्स्ट नोड क्या रहेगा, ऑब्वियसली N2 रहेगा। कितना होप है, इस पर डिस्टेंस कितना है, 0 1, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या है, 1। सिक्वेंस नंबर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सिक्वेंस नंबर हम लोग नहीं देते, सिक्वेंस नंबर सिस्टम जनरेट करता है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 1 1 2, ठीक है, एक सिक्वेंस नंबर है। लेकिन सिक्वेंस नंबर के पीछे भी एक फंडा आया, मैं आपको आपको याद रखना अपना, जब भी कुछ चेंजेस होते हैं तो जो चेंजेस का जो एंट्री होती है उसका उसका जो सिक्वेंस नंबर इज ऑलवेज ग्रेटर देन द प्रीवियस वन, सो दैट द लेटेस्ट वन कैन बी कंसिडर्ड। तो सिक्वेंस नंबर हमेशा जो भी आप दो रहे आप मतलब दे रहे हो, सो दैट सिक्वेंस नंबर शुड बी डिफरेंट एंड शुड बी ग्रेटर देन द प्रीवियस वन, ओके, इफ यू आर डूइंग द विद द सेम, इफ यू आर डीलिंग विद द सेम नोड। अच्छा, ये आपका हो गया एक बात, ठीक है। अब आगे चलते हैं। चलो एक नोड उसी वक्त में क्या हुआ, बिकॉज ये आपका एडहॉक नेटवर्क है भाई साहब, ठीक है,
कोई भी कभी भी कहीं से भी आ सकता है, ठीक है, और आके अटैच हो सकता है। तो ये रहा आपका N3, ठीक है, N3 आके अटैच हो गया। यू आर एट N1, तो N1 अपने डेटा कैसे अपडेट करेगा, N1 अपना डेटा कैसे अपडेट करेगा, N1 को कहाँ जाना है, N3 पे जाना है, तो डेस्टिनेशन कौन है, N3। ओके, N3 पे जाने के लिए N3 पे जाने के लिए N1 जब यहाँ पर खड़ा है तो उसका नेक्स्ट नोड कौन सा होना चाहिए, उसका नेक्स्ट नोड N2 होना चाहिए। तो ये आ गया आपका N2, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस क्या है, 0 1 2, ये हो गए 2 होप्स आपके, तो डिस्टेंस हो गया आपका 2 होप्स। ओके, द सीक्वेंस नंबर कैन बी गिवन एनीथिंग, लाइक 118 मैंने दे दिया, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर ऐसे आपको बताने के लिए दे रहा हूँ, यू नो दिस सीक्वेंस नंबर इज बीइंग जनरेटेड बाय द सिस्टम्स ओनली, तो ये हमारा काम नहीं है, हम लोग खाली बताने के लिए दे रहे हैं आपको। एक कॉन्सेप्ट और बताना है, इसके लिए मैं बता रहा हूँ। तो आई होप आपको समझ में आया होगा हाउ टू कंस्ट्रक्ट राउटिंग टेबल एट ईच एंड एवरी नोड, ठीक है। तो ये जो हम लोग ने जो डायग्राम देखा, डायग्राम के हम लोग ने टेबल देखा, ये आपको क्लियर हुआ रहेगा, आई होप सो। आगे चलते हैं, टाइम बहुत कम है, हम लोग को 2-3 चीजें और बताना है आपको, ठीक है। अब भाई साहब ये क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर जो बात कर रहे हैं, ईच नोड एक्सचेंजेस इट्स अपडेटेड राउटिंग टेबल विद ईच अदर, ठीक है। तो ये N1 ने बनाया, अब बताओ मुझे N2 अगर बनाएगा, मैं यहाँ सबका नहीं बना सकता, मेरे पास उतना टाइम नहीं है। तो अगर कभी आपका N2 बनाएगा, तो N2, तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा वो कर लेता हूँ, जो उसका डेस्टिनेशन, तो इसका डेस्टिनेशन तो पहले एक N1 रहेगा, ठीक है। N1 पे जाने के लिए नेक्स्ट नोड भी N1 रहेगा, उसके लिए जो डिस्टेंस रहेगा वो 1 रहेगा, जो आपको N2 पर अभी फिलहाल, ठीक है। मैं इस पर अप करता हूँ, ये हमने हटा लिए भाई साहब आपके समझने के लिए, ठीक है। सो यू आर एट N2, ओके, यू आर एट N2, ओके। आपको N1 पे जाना है, तो नेक्स्ट नोड N1 और डिस्टेंस भी 1, और सीरियल नंबर चलो हमने दे दिया 211 करके दे दिया, ठीक है। और उसके बाद में आपको फिर कौन सा नोड है, N3 नोड है, तो ये N3 नोड, तो N3 पे जाने के लिए नेक्स्ट नोड कौन सा है, N3 ही है, ठीक है। और उसका डिस्टेंस क्या है, 1 है, उसका दीजिए हम लोग ने 214 दे दिया, ठीक है। इस तरीके से आपने N2 का भी टेबल कंस्ट्रक्ट कर दिया। सो इन द सेम वे यू हैव कंस्ट्रक्टेड द टेबल फॉर द राउटिंग टेबल फॉर N1 एंड N2, इन द सेम वे यू कैन कंस्ट्रक्ट फॉर N3 ऑल्सो, आप लोग बना सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई अभी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। अब ये क्या करेंगे, अपना अपना टेबल शेयर करेंगे, अपना टेबल शेयर करेंगे, तो उसके उसके बारे में बताया, ठीक है। ईच नोड एक्सचेंज इट्स अपडेटेड राउटिंग टेबल विथ ईच अदर, दैट इज अपडेट जो होती है उसको हम लोग क्या करेंगे, दो वे में हम लोग अपडेट कर सकते हैं। कैसे करेंगे दो वे में अपडेट, एक होता है फुल डंप और दूसरा होता है इंक्रीमेंटल अपडेट, ठीक है। फुल डंप में क्या होता है, फॉर एग्जाम्पल देखो यहाँ पर मैंने करके बताया हूँ, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास में N1 N2 N3 था, एक और नोड हमारे पास में आया, ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आपका नया नोड आया, तो नया नोड आया तो उसके लिए हमारा हम लोग यहाँ पर खाली N1 को कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है, बिकॉज सबको कंसिडर करते बैठेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो यहाँ पर हम लोग ने खाली N1 को कंसिडर किया है। ओके, अब जैसे ही N4 यहाँ पर अटैच हुआ, कहीं पर भी अटैच हो सकता है, किसी भी कनेक्ट हो सकता है, तो मुझे बताओ N4, मुझे N4 की भी एंट्री करना पड़ेगी यहाँ पर, तो ये रही एंट्री N4 की, ठीक है, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर आपको N1 से N4 जाना है, तो उसके लिए नेक्स्ट नोड कौन रहेगा, दैट इज N2, तो N2 यहाँ पर मैंशन कर दिए। N1 से N4 जाने के लिए डिस्टेंस कितना लगेगा, 1 2, तो 2 डिस्टेंस आ गया, ओके। और उसके बाद में फिर आपका सीक्वेंस नंबर आपने चलो दे दिया कुछ 119 दे दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आपका नया नोड भी यहाँ पर ऐड हो गया। अब ये जो आपका नया नोड यहाँ पर ऐड हुआ है, ये जो N4 करके नया नोड, अच्छा पहले आपने ये वाला टेबल सेंड कर दिए थे अपने नेबर्स को, मतलब N1 ने ये अपना टेबल इसको शेयर कर दिया था, ठीक है, N2 को शेयर कर दिया था, ठीक है। लेकिन अब क्या हुआ है, N4 की नई एंट्री हुई है, तो एक वन न्यू एंट्री हैज बीन एडेड इन दिस टेबल, ठीक है। तो अभी ये न्यू एंट्री को अपने नेबर्स को शेयर करने के दो तरीके हैं, नंबर 1 नंबर 2। नंबर 1 जो तरीका है इसको बोलते हैं फुल डंप, ठीक है, क्या बोलते हैं, फुल डंप, और कहीं पे डैम्प भी लिखा है उन लोगों ने, तो आई डोंट नो एग्जैक्ट वर्ड, बट फुल डंप मैंने देखा हूँ।
उसके बाद में जो सेकंड मेथड है, जो सेकंड तरीका है, वो है इंक्रीमेंटल बैकअप, ठीक है, इंक्रीमेंटल अपडेट, इंक्रीमेंटल अपडेट, ठीक है। दोनों में क्या डिफरेंस है? बहुत सिंपल डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? इन फुल डंप मेथड क्या करते हैं हम लोग, जब भी कोई न्यू एंट्री होगी तो अकॉर्डिंग टू द फुल डंप मेथड द कंप्लीट टेबल इज शेयर्ड अगेन, द कंप्लीट टेबल इज शेयर्ड अगेन विद द नेबर्स, द कंप्लीट टेबल इज शेयर्ड अगेन विद द नेबर्स। तो ये पूरा का पूरा टेबल उठा के उन्होंने भेज दिया। दूसरा मेथड ये है कि जो जो ऑनली जो खाली चेंजेस है, ओनली द चेंजेस विल बी शेयर्ड और एक्सचेंज टू द नेबर्स। मतलब इंस्टीड ऑफ सेंडिंग द कंप्लीट टेबल यू हैव टू सेंड ओनली द चेंजेस, जो चेंजेस हुए हैं वही भेजो खाली, ठीक है, समझ में आया आप लोग को? तो फुल डम में क्या करेंगे, पूरा का पूरा टेबल उठा के भेज देंगे, पूरा टेबल भेज दिया आपने। और इंक्रीमेंटल में खाली इंक्रीमेंटल जो जो इन जो चेंजेस आए हैं टेबल में, चेंजेस क्या है टेबल में, ओनली N4 इज एडेड, ओके, सो ओनली दिस एंट्री विल बी एक्सचेंज टू द नेबर्स, ठीक है भाई। देखो खाली ये चेंजेस है, बाकी पहले वाला जैसा का वैसा ही, ओके, समझ में आया आप लोग को? तो इस तरीके से होती है, इस तरीके से होता है इसमें अपडेट। और लास्ट चीज आपको मैं इसमें बता दूं, टेबल मेंटेनेंस कैसे होता है, टेबल मेंटेनेंस कैसे होता है DSG में, मैं आपको यहाँ वहां की बजाय डायरेक्टली यही बता देता हूँ। कंसिडर करो ये आपका, कंसिडर करो ये आपका एक नेटवर्क है, ठीक है, ABCDE, ठीक है, इसको मत, अभी इसको इसको मत कंसिडर करना, डी को कंसिडर मत करो, आप बोलेंगे सर डी यहाँ भी डी यहाँ पर, तो दोनों जगह डी नहीं, ये डी को अभी कंसिडर मत करो, खाली ई तक है समझ लो, ठीक है, समझाने के लिए। मैं चाह रहा हूँ कि आपको ड्रॉ करके बताऊं, ठीक है, ये रहा आपका बी, ये रहा आपका सी, ये रहा आपका डी, और ये रहा आपका ई, ठीक है। तो ऑल आर कनेक्टेड, मैं भी इनको डॉटेड लाइन के बजाय सिंपल ऐसे ही बता रहा हूँ। तो ये डायग्राम आप लोग अभी यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, इसका टेबल हम लोग साइड में ड्रॉ कर सकते हैं। ये रहा आपका डेस्टिनेशन, उसके बाद में रहा आपका नेक्स्ट होप, सॉरी नेक्स्ट वो, और आपका डिस्टेंस इन टर्म्स ऑफ होप और सिक्वेंस नंबर, ठीक है। तो अब ये आपके यहाँ पर हम लोगों ने चारों मेंटेन कर लिए। अब सबसे पहले क्या किया आप लोगों ने, नोड ए का आपने टेबल बना रहे हैं, ठीक है, नोड ए का मैं टेबल बना रहा हूँ, मैं हर एक का टेबल यहाँ नहीं बना सकता हूँ, सो आई एम क्रिएटिंग द टेबल फॉर नोड ए ओनली, ओके। नाउ अकॉर्डिंग टू टेबल ए, बी तक जाने के लिए डिस्टेंस, तो अगर मुझे बी जाना, फॉर एग्जाम्पल ए इज द सोर्स एंड बी इज द डेस्टिनेशन, देन व्हाट विल हैपन, माई डेस्टिनेशन इज बी, ठीक है, माई डेस्टिनेशन इज बी, और उसके लिए नेक्स्ट नोड क्या है, अगेन बी है, उसके उसका उसका डिस्टेंस क्या है, वन है, उसका सिक्वेंस नंबर फॉर एग्जाम्पल उन्होंने दिया है, जो भी दिया मैं देता हूँ 1 1 या 1 2 दे दिया, ओके। अब ए से बी हो गया, ए से सी जाना है, तो सी जाने के लिए आपका आपका डेस्टिनेशन है सी, नेक्स्ट नोड कौन है सी, उसका डिस्टेंस है 1, सिक्वेंस दे दिया मैंने 30, ओके। आपको जाना है डी, मैंने लिखा डी, आपको डी जाने के लिए कैसे जाना है, देखो यहाँ पर मैंने इसको मेंशन किया हूँ, डी जाने के लिए डी इधर है, तो डी के लिए जो नेक्स्ट नोड है वो कौन सा है, बी है, तो बी यहाँ पर मैंने कंसिडर करना, हालांकि मुझे अभी पता नहीं है, लेकिन चलो कंसिडर कर रहे हैं कि हम लोगों ने इसको या वो किया है, ट्रैवर्स किया है, तो बी इसका नेक्स्ट नोड है, और डिस्टेंस कितना रहेगा, डिस्टेंस कितना रहेगा 1 2, ठीक है, द डिस्टेंस इज 2, सिक्वेंस नंबर मैं देता हूँ 14 फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और लास्ट में नोड है आपका ई, ओके, ई नोड भी मैंने मेंशन कर दिया। ई नोड मेंशन करने के बाद में इसका यहाँ तक आने के लिए जो नेक्स्ट नोड है वो सॉरी उसके लिए शॉर्टेस्ट डिस्टेंस उसने सी कंसिडर किया है, ठीक है। देखो ए टू बी, बी टू डी, डी टू ई, तो बहुत लंबा है, ए टू सी, सी टू ई, तो ये छोटा डिस्टेंस है, तो उसके लिए ए टू ई जाने के लिए जो नेक्स्ट नोड है वो हम लोगों ने सी कंसिडर किया है, तो सी है और डिस्टेंस 1 2, ठीक है, तो 2 इसका डिस्टेंस है, ठीक है, इसका हम लोगों ने दे दिया 15। मैं आपको बताना क्या चाह रहा हूँ, ये देखो टेबल मेंटेन कैसे होता है DSDB में, ठीक है। चलो सम फॉर सम काइंड ऑफ रीजन व्हाट हैपेंड, ये आपका जो डी था वो डिस्कनेक्ट हो गया, वो क्या हो गया आपका डी डिस्कनेक्ट हो गया। जब डी आपका डिस्कनेक्ट हुआ तो जो यहाँ की जो एंट्री है, जो टेबल की एंट्री है, ये भी आपकी क्या हो जाएगी, डिलीट हो जाएगी, बिकॉज यहाँ से हमको हटाना पड़ेगा, बिकॉज डी इज नो मोर नाउ, ठीक है, डी चला गया घर पे, तो अब यहाँ पर इनका कनेक्शन हट गया, कनेक्शन हट गया तो ये कनेक्शन ब्रेक हो गया, ये कनेक्शन ब्रेक हो गया, ये कनेक्शन ब्रेक हो गया, ठीक है।
अब ये क्या हो गया, डी को हम लोग ने हटा दिया। डी हटाने के बाद में अब क्या हुआ, थोड़ी देर के बाद में डी वापस आया, ठीक है। थोड़ी देर के बाद में डी वापस आया और कहाँ कनेक्ट हुआ, डी यहाँ पर कनेक्ट हुआ, ठीक है। मैं यहाँ पर देखो कनेक्ट करके बता रहा हूँ डी को, डी यहाँ कनेक्ट हुआ। जब डी यहाँ कनेक्ट हुआ तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसकी एंट्री भी करना पड़ेगी। तो आपका डेस्टिनेशन डी है, ठीक है, मैं यहाँ पर उसकी एंट्री कर रहा हूँ वही के अंदर। जैसे ही डी इस नेटवर्क को कनेक्ट होगा, आपकी जो आपका जो टेबल है, टेबल को क्या करना पड़ेगा, उसकी एंट्री करना पड़ेगी। ओके, सो एंट्री एंट्री कैसे करेगा मैं बताता हूँ। आप हो ए पर, बिकॉज देखो हम लोग जो पूरा टेबल बना रहे हैं वो ए को कंसिडर करके बना रहे हैं, ठीक है। योर डेस्टिनेशन इज डी, योर डेस्टिनेशन इज डी, ओके। और डी तक जाने के लिए नेक्स्ट होप कौन सा है, तो ऑब्वियसली सी है, बिकॉज ये वाला रास्ता सही है आपके लिए। देखो यहाँ पर मैंने एंट्री किया हूँ इसकी, देखो यहाँ मैंने एंट्री किया हूँ, सी है, ठीक है। सो द नेक्स्ट नोड ए से डी जाने के लिए नेक्स्ट नोड कौन सा है, सी है, ठीक है। तो सी मेंशन किया मैंने, इस वजह से उसको मैं रेड में लिख रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। अच्छा, यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए डिस्टेंस कितना है, 1, 2, 3, ठीक है। सो द डिस्टेंस इज 3। सिक्वेंस नंबर, अच्छा देखो यहाँ पर ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप सिक्वेंस नंबर कुछ ऐसा नहीं दे सकते, लाइक आप 13 नहीं दे सकते। 13 क्यों नहीं दे सकते, बिकॉज आपका जो प्रीवियस वन जो आपके डी की एंट्री, देखो ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये बार बार क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान से देखो। यहाँ पर हो गया लास्ट, एक एक मिनट खाली। तो आपने जो लास्ट टाइम जो डी की एंट्री किए थे, तो यू गॉट द सिक्वेंस नंबर 14, ओके। सो वी कैन नॉट गिव सिक्वेंस नंबर लेस देन 14, 14 से कम नहीं दे सकते हैं, ठीक है। 14 से आपको आगे देना है, तो आपने आगे अगर दिया तो फॉर एग्जाम्पल दे दिया आपने 18 दे दिया, चलो हम लोग ने इसको 18 कर लिया फॉर एग्जाम्पल, तो हम लोग ने 18 दे दिया। तो अभी ये एंट्री तो आपकी चली गई, या एंट्री एंट्री आपकी कहीं अगर रहे भी, तो ये आपकी ये वाली एंट्री आपकी कंसिडर होंगी। आप बोलेंगे सर ये एंट्री तो हमने डिलीट कर दी, तो अभी ये अंदर क्या होता है, सिस्टम क्या होता है, वी डोंट नो एग्जैक्टली अबाउट इट, कि अभी वो डिलीट हो जा रही है या फिर उसको साइड में रख रहा है, कैसा कैसे मेंटेन कर रहा है, वी डोंट नो अबाउट इट, ठीक है। तो लेकिन उसको क्या करने के लिए, उसको जो है ना आपको डिफरेंशिएट करने के लिए, कि लास्ट टाइम यू मेड एन एंट्री फॉर डी नोड विद द सिक्वेंस नंबर 14, ओके। सो नाउ अगेन वी हैव एंट्री फॉर नोड डी विद द सिक्वेंस नंबर 18। तो जिसका सिक्वेंस नंबर ज्यादा होता है, जिस एंट्री का सिक्वेंस नंबर ज्यादा होता है, उसी एंट्री को कंसिडर किया जाता है। जो प्रीवियस एंट्रीज होती है उनको कंसिडर नहीं किया जाता। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने यहाँ पर डी के बजाय, अगर कभी आप यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल लिखते हैं 10, ठीक है, अगर यहाँ 10 लिख देते तो आपकी ये वाली एंट्री कंसिडर नहीं होती, ये वाली आपकी एंट्री कंसिडर नहीं होती। उनके पास में कहीं ना कहीं रिकॉर्ड होता कि भाई इसका सीक्वेंस नंबर 14 था, वो बोलेंगे ये इसको ही हम लोग कंसिडर करेंगे, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं है, अब थोड़ा सा हालात चेंज हो गया, थोड़ा सा माहौल अभी चेंज हो गया है, तो इसके लिए उसको क्या करना पड़ेगा, हम लोग को इसको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। इसको हम लोग ने 18 कर दिए, सो नाउ विच इज ग्रेटर देन द प्रीवियस सिक्वेंस नंबर, ओके। सो दिस इज हाउ द टेबल मेंटेनेंस इज डन, टेबल को मेंटेन करते हैं। ये आपको मैंने खाली एक टेबल का बताया, ठीक है, आपको मैंने एक टेबल का बताया, वैसे बी का, सी का, डी का, ई का, सबका हो सकता है, ठीक है। सो दिस इज द टेबल मेंटेनेंस। उसके अलावा बस इतना ही है, उसके बाद में कल हम लोग करेंगे, कल नहीं मंडे को करेंगे डायनामिक सोर्स राउटिंग, ठीक है। आज के लिए इतना काफ़ी, टाइम आपका मैंने काफ़ी ज़्यादा ले लिया, सॉरी फॉर दैट। एंड दिस पर्टिकुलर पीडीएफ फाइल मैं आपको सेंड कर दूंगा, अभी क्लासरूम पे डाल दूंगा मैं, ठीक है। हाँ, लेट मी स्टॉप द रिकॉर्डिंग फर्स्ट।